कालीबाइक्रोमियम 30CH। ये कालीबाइक्रोमियम 30CH होम्योपैथिक मेडिसिन जो है, तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है हमारे कफ़ के लिए। जो हमारी एलर्जिक रिएक्शन है, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा कफ़ बनेगा, नाक बंद लगेगी, छींकें आएंगी, इस कंडीशन को ये ठीक करता है। साथ में अगर हमें कोई नाक से पानी निकल रहा है, या एलर्जिक राइनाइटिस है, एलर्जिक साइनोसाइटिस है, या एलर्जिक अस्थमा है, इस कंडीशन में जो है तो कालीबाइक्रोमियम 30CH बहुत अच्छा काम करती है।